टू माय चैनल गाइस। आज एक बहुत ही खास चीज़ लाया हूँ आप लोगों के लिए मैं। तो आज एक गेमिंग कीबोर्ड लाया हूँ मैं आप लोगों के लिए। देख सकते हैं आप, मैं दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखिएगा, ये जेब्रोनिक्स की तरफ से आता है और इसका मॉडल नंबर है जेब्रोनिक्स मैक्स प्रो V2, ठीक है ना। तो गाइस चलिए इसे फटाफट से चलिए गाइस इसको अनबॉक्स करते हैं। इधर दो लॉक है बॉक्स के ऊपर, तो दो लॉक को हमें खोलना होगा, उसके बाद ऐसे ये बॉक्स खुल जाएगा, ठीक है ना। तो देख सकते हैं कैसे पैकेजिंग में आता है ये दो सपोर्ट दिया हुआ है। तो इसका पैकेजिंग बहुत ही ज़बरदस्त किया है उन लोगों ने। तो चलिए गाइस चलिए, और इसका लुक आप लोग देख लीजिएगा, तो बहुत ही शानदार दिखता है, बहुत ही शानदार। देखिए इसका डिज़ाइन देखिए आप, इसका जो वायर का क्वालिटी, इसका वायर का जो मोटाई आप देख सकते हैं आपके सामने है। इसका जो USB आता है वो भी गोल्ड प्लेटेड है और बहुत ही मोटा केबल है, ठीक है ना। तो चलिए गाइस मैं इसको सिस्टम में लगा के आप लोगों को इसका फीचर्स और इसका लाइटिंग इफेक्ट जो है वो सब कुछ दिखा देता हूँ आप लोगों को। चलिए तो गाइस इसका ऑन होने का जो एनिमेशन देखिएगा ये बहुत ही शानदार है। इसका जो लाइट मोड है आप लोग देख सकते हैं, ये एक स्टैटिक कलर में है। तो चलिए एक एक करके इसका लाइट मोड हम लोग देखते हैं और कैसे कैसे क्या क्या बदलता है वो भी देखते हैं हम। और देख सकते हैं यहाँ जो कैप्स का जो लाइट है, कैप्स, नाम लॉक और स्क्रॉल लॉक ये नहीं ग्लो कर रहा है, और विंडोज़ की भी नहीं ग्लो कर रहा है, क्योंकि इसके ऊपर कोई डेडिकेटेड लाइट नहीं है। इसका स्विच के नीचे ही इसका जो इंडिकेटर है वो दिया हुआ है। तो ये जो नाम लॉक, कैप्स लॉक, स्क्रॉल लॉक, विंडोज़ लॉक, ये सारे बटन रेड में ही चलेगा। और सारे कीबोर्ड में RGB है, ये 4 की में RGB नहीं है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका जो मोड है वो कितना मोड है। चलिए मैं लाइट बंद करके दिखाता हूँ आप लोगों को। तो गाइस शुरू करते हैं। पहले आप लोगों को FN की दबाना होगा, उसके बाद ये 6 बटन है, 6 बटन से ये LED कंट्रोल होगा। तो देखिएगा ये पहला इफेक्ट है, उसके बाद ये दूसरा इफेक्ट है, वही बटन दबा रहा हूँ मैं, 1 नंबर जो इंसर्ट बटन है वही दबा रहा हूँ। और तीसरा ये थोड़ा धीरे धीरे चेंज होगा। तो देखिएगा ये कलर थोड़ा धीमे धीमे थोड़ा चेंज होगा। तो गाइस 2 नंबर की से देखते हैं जो कि होम की है। तो इसका जो पहला इफेक्ट होगा ये, ठीक है। इसका स्पीड आप लोग कंट्रोल कर सकते हैं, सेम ही +- प्लस में इसका जो स्पीड है वो बढ़ जाएगा और जो माइनस इसका स्पीड कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये होम की का पहला फीचर है। ये है दूसरा, जो आप की प्रेस करेंगे वही की ग्लो करेगा, ठीक है ना। तो चलिए तीसरा देखते हैं। तीसरा ऐसे पूरा रो है पूरा वो ग्लो करेगा, उसके बाद फिर से आ गया। चलिए पेज डाउन में देखते हैं। पेज डाउन 3 नंबर की है इसका RGB का। तो ये ऑटोमेटिक है, इसका स्पीड कुछ ऐसा दिखता है। पेज नंबर का 2 जो इफेक्ट है 2 वाला वो भी है, अच्छा ही है बहुत। ये 3 नंबर इफेक्ट। अब डिलीट बटन का पहला इफेक्ट, दूसरा इफेक्ट, तो देखते हैं एंड की का ये पहला इफेक्ट है जो कि स्टैटिक होगा, कलरफुल स्टैटिक। और देखिए थोड़ा चेंज होएगा। इनका एक दूसरा इफेक्ट और ये है तीसरा, ये भी बहुत शानदार है। इसका जो RGB इफेक्ट है बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो चलिए पेज डाउन का लास्ट जिसका इफेक्ट देखते हैं, लास्ट जो की है। पहला इफेक्ट है ये, दूसरा, इसमें आप कलर चेंज भी कर सकते हैं, स्टैटिक मोड में चला गया है। FN प्लस ये जो राइट एरो है, राइट एरो में ये राइट और लेफ्ट में, राइट में ही होगा, सॉरी लेफ्ट में नहीं। ऐसे आप कलर चेंज भी कर सकते हैं। इसमें कुल 1 2 3 4 5 ये 5 कलर मिलेगा आप लोगों को, ठीक है ना। तो और एक जो है देख लेते हैं। और ये जो थोड़ा मूव करेगा, इसका डायरेक्शन देखिए, डायरेक्शन नहीं चेंज होगा, ऐसा ही है, ठीक है गाइस। तो चलिए आगे देखते हैं। तो गाइस साइड में आप लोग देख लीजिएगा, साइड में भी एक RGB है, दोनों साइड पे ही है, ठीक है ना। तो ऐसा एक जो इसका मेन जो फीचर्स है, इसका जो मेन RGB इफेक्ट है, तो ये रहेगा। आप लोग
इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं, स्टैटिक मोड में भी जाएगा। उसके लिए आप लोगों को दबाना होगा FN प्लस प्रिंट स्क्रीन बटन, ठीक है ना। FN प्लस प्रिंट स्क्रीन दबाएंगे तो ये देखिए हरा हो गया, ग्रीन हो गया, उसके बाद रेड, उसके बाद येलो, ऐसे ऐसे ये कलर चेंज होता रहेगा, ठीक है ना। इसमें कुल 7 या 8 कलर होगा। एक बंद भी हो जाएगा, बंद भी कर सकते हैं आप ऐसे FN और प्रिंट स्क्रीन बटन दबा के। और पहला वाला जो इफेक्ट रहेगा वो एक थोड़ा चेंज होता रहेगा, ऐसा। यही मुझे बहुत अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसको ही ऑन। गाइस बिल्ड क्वालिटी भी आप लोग देख लीजिएगा। देखिए ये जो ऊपर का जो पूरा मटेरियल है ये पूरा ही मेटल का बना हुआ है। ये जेब्रोनिक्स जो ब्रांडिंग लिखा हुआ है, ये प्लेट ऊपर का जो प्लेट है ये मेटल का है, आयरन का है। और इसका जो पीछे वाला हिस्सा है, पीछे वाला हिस्सा भी देख लीजिएगा, ये प्लास्टिक का होगा, पूरा प्लास्टिक का होगा। लेकिन इसमें एक खास बात है कि ये जो रबर पैडिंग दी हुई है इधर, ये जो रबर पैडिंग दी हुई है ये 3 है कुल। और इसका जो आप उठाने के जो स्टैंड है उसमें भी, एक्सटेंड करने का जो स्टैंड है कीबोर्ड का, उसमें भी ये पूरा रबर का है ये। तो आप लोगों को एक बहुत ही अच्छा एडवांटेज मिल जाएगा कि ये फिसलेगा नहीं, पूरा अटक जाएगा टेबल के साथ, ठीक है ना। तो गाइस और इसका जो स्क्रीन है, इसका जो स्विच है, स्विच भी देख लेते हैं हम लोग। देखिए मैं एंटर ही उठा रहा हूँ, देखिएगा ये जो ब्लू स्विच देखिएगा आप लोग, ब्लू स्विच भी बहुत ही अच्छा क्वालिटी का है। पीछे सपोर्ट भी है साइड में, जिससे कि ये जो कैप आता है ये की कैप ना टूटे। और जो बड़े बड़े स्विच जैसा एंटर, प्लस, स्पेस बार, उसमें 2 वाइट स्विच भी है एक ब्लू स्विच के साथ, ठीक है ना। तो ये बहुत ही अच्छा चीज़ लगा मुझे। तो गाइस उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। आप लोगों के लिए मैंने ये खास ये कीबोर्ड रिव्यू करने के लिए मांगा था, ये मैंने खुद के पैसे से ही मंगाया है। तो गाइस अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ऐसा वीडियो हर बार आएगा मेरे चैनल में। तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, ठीक है ना। तो गाइस चलते हैं, टाटा बाय बाय।